कफ सिरप, इसके बेनिफिट के बारे में बताऊंगी। कोल्ड कफ सिरप हर एक तरह की खांसी को ठीक करता है और ठंडी में खांसी, सर्दी और जुकाम को ठीक करता है। खांसी के लिए तो ज़बरदस्त फॉर्मूला है। ये हम बच्चों से लेकर बुजुर्ग तक यानी कि A to Z यूज़ कर सकते हैं और आयुर्वेदिक है जो कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और प्रोविडा इंडिया का प्रोडक्ट 100% मनी बैक गारंटी के साथ आता है, तो इसे हमें यूज़ करना ही चाहिए। और इसकी MRP की बात करूँ तो 110 है। जो आप प्रोविडा इंडिया का मेंबर्स हो तो आपको 88 प्राइस में आपको मिलता है। और ऐसे ही नए नए वीडियो देखने के लिए मेरी चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय प्रोविडा।